today I want to get into the word. आज वचन में जाएंगे. The main reasons for backsliding. विश्वास में पीछे हटने का मुख्य कारण. Last time I spoke to you about backsliding. और पिछली बार आपसे कहा था पीछे हटने का. How backsliding affects everyone. कि कैसे विश्वास में पीछे हटना हर एक पर असर डालता है. I showed you that how Peter was also backslided. और आपको ये भी दिखाया गया था कि कैसे पतरस भी पीछे हट गया था. I gave you three pictures of backslidden person. और उसके बाद विश्वास में पीछे हुए हटे हुए व्यक्ति के तीन चित्र के बारे में बताए थे. And today I want to talk to you something very important. और आज आपसे चर्चा करने जा रहा कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बात. What are the main reasons for backsliding? विश्वास में पीछे हटने का मुख्य कारण क्या है? The first reason. पहला कारण है. You know one of the signs of the end times. और देखिए अंतिम समय की एक निशानी is backsliding. वो है पीछे हटना. There is going to be many people that will fall away from the faith. और ऐसे बहुत सारे लोग जो अपने विश्वास में पीछे हट जाएंगे. And if you read 2 Thessalonians chapter 2 and verse 3. अगर आप पढ़ेंगे दूसरा थिस्सलुनीकियों उसका दूसरा अध्याय तीसरा वचन. Let no one deceive you by any means, for that day will not come unless the falling away. Everybody say the falling away. The falling away comes first, and then the man of sin is revealed, the son of perdition. Speaking about the Antichrist. देखिए वचन में लिखा है किसी रीति से किसी के धोखे में न आना क्योंकि वह दिन तब तक नहीं आएगा जब तक धर्म का त्याग न हो ले और वह पाप का पुरुष अर्थात विनाश का पुत्र प्रकट न हो. यह मसीह विरोधी के बारे में बताता है. So before the Antichrist will be revealed to the world, इससे पहले कि दुनिया पर मसीह विरोधी प्रकट होए, many will either be shallow in their faith or just give up their faith. तो बहुत सारे लोग जो अपने विश्वास में ढीले डाले हो जाएंगे या फिर अपना विश्वास त्याग देंगे. You see, this is what is happening in today's world. और आप देखते हैं आज के जमाने में यही सब कुछ हो रहा है. The end times are here. ये अंतिम समय यही है. This is one of the signs of the end times. और अंतिम समय की ये खास निशानी है. People are broken. लोग टूटे हुए हैं. And because they are broken, और क्योंकि वे टूटे हुए हैं, people will just give up on their faith. और लोग बस अपने विश्वास पर यूं ही हार मान लेंगे. They will backslide. वे पीछे हट जाएंगे. It will not just be one, two. That's why you see, church, we have to get on our knees. We have to intercessors, the team. We can't just have a church party, like, you know, churchianity. No. We have to really intercede that God would pour out His Spirit. और देखे एक दो लोगों के साथ ही नहीं, इसलिए कहते हैं बड़ी संख्या में इसे जरूरी है कि कलीसिया जो है घुटनों पर आए और हम दूसरों के लिए प्रार्थना विनती में लग जाएं. The coffee churches, the cake churches, the biscuit churches will stop. और कॉफी की कलीसिया, जो केक मिलने वाली कलीसिया, बिस्किट बांटने वाली कलीसिया, ये सब रुक जाएंगी. What do we have? क्या रहेगा? We have coffee and biscuit. Nothing wrong with coffee. Even I would prefer coffee after this. और देखिए कॉफी में कोई खराबी नहीं है. सभा के बाद में हम भी कॉफी पीना पसंद करते हैं. But you see, many will fail. लेकिन आप देखते बहुत सारे लोग नाकाम हो जाएंगे. Many will fall away. बहुत सारे पीछे हट जाएंगे. And then the Antichrist will be revealed. और फिर उसके बाद मसीह विरोधी प्रकट होगा. So the falling away will come first. तो देखिए विश्वास में पीछे हट जाना जो है ये पहले होगा. And I want to show you right now. और दिखाना चाहेंगे आपको that the parable of the sower gives us various reasons, you know, that how the people backslide and things like that. और बीज बोने का जो दृष्टांत जो है, देखिए बहुत सारी ये वजह और पहलू दिखा देते हैं कि क्यों लोग पीछे हटेंगे, विश्वास में हट जाएंगे. But I want to take one thing from there. Right, लेकिन वहां से एक चीज लेना चाहेंगे. Go to Luke 8 and verse 13. And then निकाले लुका का 8वां अध्याय उसके 13वां वचन. It says the seed fell on the rocky soil. Those are the people who, when they hear, they receive and they welcome the word with joy. वचन जो है चट्टान यानी पथरीली जमीन पर गिरे और ये वे लोग हैं जब वचन सुनते हैं तो बड़े आनंद से वचन को ग्रहण कर लेते हैं. Notice these are people, those who not reject the word. They listen, they receive, they welcome the word. How? With joy. Come on, everybody say joy. और गौर करें कि वचन को ठुकराते नहीं है, लेकिन क्या होता है कि वो वचन को सुनते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, वह विश्वास करते हैं और फिर बड़े आनंद से वे ग्रहण भी कर लेते हैं, अपना लेते हैं. But now what happens? लेकिन क्या होता है फिर? Now these have no firmly grounded root. Their roots are shallow. Their roots are not deep. They're just there, you know. लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि उनके पास कोई ठोस जड़ नहीं होती. उनका जड़ जो एकदम ढीला ढाला तरीके से रहता है, हल्का सा रहता है. And what it says, और फिर क्या कहते हैं? They believe for a while. Everyone say they believe for a while. कुछ समय के लिए तो वे विश्वास करते हैं. When they receive the prophecy, जब उनको भविष्यवाणी मिलती है. When they get some testimony, और जब उनको कुछ गवाहियां मिलती है. They believe, वे विश्वास करेंगे. For a while, कुछ समय के लिए. But what happens? लेकिन क्या होता है? And in time of trial and temptation, they fall away. They abandon their faith. लेकिन जब परीक्षा की घड़ी, जब इम्तिहान की घड़ी में से उनको गुजरना पड़ता है तो वे अपने विश्वास से पीछे हट जाते हैं, अपने विश्वास को वो त्याग देते हैं. This is a type of people, those who are believers. I want to talk to you about believers. I want to talk to you about Christians. और देखिए ये उस प्रकार के लोग हैं जो विश्वासी कहलाते हैं. आपसे बोलना चाह रहे हैं इस समय विश्वासी लोगों के बारे में, वे लोग जो मसीह कहलाते हैं. They believe for a while. कुछ समय के लिए विश्वास करते हैं. But then they fall away. लेकिन फिर उसके बाद वे पीछे हट जाते हैं.
Can I tell you the truth? क्या आपको सच्चाई बता सकते हैं? No one on this planet Earth who truly believes in Jesus is exempt from testing. इस धरती पर ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो यीशु में विश्वास तो करता है लेकिन इस इम्तिहान और परीक्षा की घड़ी से बचेगा. Every Christian will face a time, a trial, a season of testing. हर एक मसीही जो है ऐसा एक दौर का सामना करता है, ऐसा एक ऋतु, ऐसा एक समय का सामना करता है जहां पर उसको इम्तिहान और परीक्षा में से गुजरना. If your roots are not deep, अगर आपकी जड़ें गहराई में नहीं, if your roots are shallow, you will fall away during the time of testing. अगर आपकी जड़ें एकदम ढीली ढाली तौर पे हैं, तो इम्तिहान की घड़ी में आप पीछे हट जाएंगे. What do you mean your roots are shallow, Pastor? और पास्मा जी, जो आप कह रहे हैं कि तुम्हारी जड़ जो है एकदम गंभीर नहीं है, ढीली ढाली, इसका मतलब? Write this down. चलिए लिख लीजिए. The first thing. पहली चीज. They don't know God for themselves. वे अपने खुद के लिए परमेश्वर को नहीं जानते. They have a faith called a second-hand faith. उनके पास दोहरे दर्जे का विश्वास होता है. For example, उदाहरण के रूप में, the boy or the girl comes to the service because mama dada has pulled him for the service. लड़का और लड़की सभा में आते हैं क्योंकि उनके माता पिता ने उनको सभा में लाने के लिए जोर जबरदस्ती किया है. नहीं तो दोपहर का खाना नहीं मिलेगा. ओके मम्मी, हाथ उठाओ. They just come because their father is coming. और वे बस आ जाते हैं क्योंकि उनके पिताजी दबाव डाल के लाते हैं. The wife tells the husband. पत्नी कहती है अपने पति से, चलो चलो, बिजनेस ठीक होना है ना तुमको, चलो. अभी लल्लू राम आते हैं, बैठते हैं. अभी हो गया, अभी तूने जो बोला किया, अभी दोपहर को मुझे करने दे. How many listening right now? You know, so nice. You see? आप देखते हैं? And this happens. और ये चलता रहता है. This happens. ये चलता रहता है. And the girl tells the boy. और फिर लड़की लड़के से कहती है, if you love me, अगर तुम मुझसे प्यार करते, come to Rang Sharda. Rang Sharda में आना. ठीक है ठीक है. किधर बैठना है बोल. लल्ला जी आ जाते हैं. भाभी लड़की जी भाई है ना, बैठ जाते हैं. लड़की बोलते हैं, पास्टर करो शादी. अभी पास्टर अटेंडेंस देखता है. He fulfilling all tick tick tick, you know. सारी चीजों को टिक टिक मार्क कर देते हैं. You know, लल्ली comes to pastor, you know. I said, pastor, I want to get married to this boy. What do you say? पासवान जी, मैं इस लड़के से शादी करना चाहती हूँ. आप क्या कहते हैं इस बारे में? What can I say? मैं क्या कहूँ? You're booking the hall and the caterer. आप हॉल बुक कर रहे हैं, सब कुछ आप लोग कर रहे हैं. Pastor, see. Yes, come for 3 months. देखो, 3 महीने से वो आ रहे हैं. Pastor cannot say no. चलो. चलो ठीक है. लल्ला लल्ली की शादी, you know. And after that. और उसके बाद? लल्ला राम never comes to church. लल्ला राम कभी कलीसिया में आता ही नहीं है. For 22 years, I have seen this drama. 22 साल से ये नाटक देखे हैं इन्होंने. What can we say? This is a second-hand faith. ये दोहरे दर्जे का विश्वास. You believe. Because somebody else believes for you. और आप विश्वास करते हैं क्योंकि कोई और आपके लिए. You come to the Lord, you pray because somebody is forcing you. उठ रहे, प्रेयर कर रहे. आप सभा में आते हैं और प्रार्थना करते हैं क्योंकि कोई और जो है आप पर दबाव डालता है. चलो प्रार्थना करो. उठ रहे, काम नहीं चला, उठ रहे. Many of the congregation, they are solely dependent on the pastor's prayer. और देखिए, पूरी मंडली जो होती है पूरी तरह से पासबान जी की प्रार्थना पर निर्भर होती है. They depend on the man of God's prayer. वे परमेश्वर के जन की प्रार्थना पर निर्भर होती है. They don't know how to pray themselves. वे खुद के लिए प्रार्थना कैसे किया जाता है नहीं जानते. Hello, pastor, dog is barking. और पासबान जी, कुत्ता भौंक रहा है. Please pray, pastor. मेहरबानी कर प्रार्थना करो. Okay, okay, I'll pray. ठीक है, ठीक है. In the name of the dog, shut up. No, really, hello. Don't laugh. हंसो मत. Hallelujah. Hallelujah. Pastor, you prayed. Dog was barking outside. Many dogs. I don't know. Evil dogs. Dogs are not evil, you know. You know. But then you prayed. Pastor, dog stopped barking. Again. Hello. फिर से. Hello. Back is paining. पीठ में दर्द हो रहा है. Everything they will call the pastor. हर एक चीज के लिए वो अपने पासवान को कॉल करेंगे. And one day the pastor does not pick up the phone. और एक दिन उनका पासवान उनका फोन नहीं उठाता. Pastor. पासवान जी. I'm going to other church. मैं अब दूसरी कलीसिया में जाता हूँ. अच्छा अच्छा. You see, it's like that. देखिए इसी तरीके से चलता है. Because the congregation is so dependent on the pastor's way. Man of God. क्योंकि उनकी मंडली जो है पासबान जी की प्रार्थना पूरी तरह से निर्भर होती है परमेश्वर के जन. Don't laugh. हंसो मत. Today I'm going to give you a dose. आज आपको अच्छा सा डोज देने जा रहे हैं.
No. I saw it. This story ऐसा नहीं मिलता है. मेरे को सब दिखता है. जब मैं लिखता है ना, आप हंसते होंगे, लेकिन हंसते हंसते कट रहे हैं आप. This is how many congregations, not only us. और इसी वजह, इसी तरीके से बहुत सारी मंडली, सिर्फ हमारी ही नहीं. So when a trial and a temptation comes, तो जब परीक्षा और इम्तिहान की घड़ी आ जाती है, and when the man of God, the woman of God, the pastor, the leader is not in town, और जब परमेश्वर की वचन, परमेश्वर की वो महिला, वो अगुआ या वो पासवान, जब उनके आसपास या उनके शहर में नहीं होते, they fall away. वे पीछे हट जाते हैं. The pastor, the man of God, is not your crutch. Let God be your crutch. पासवान या परमेश्वर का जन, वो आपकी पैसा की ना बने, फोड़ने की परमेश्वर ही आपकी पैसा की बने. Somebody say hallelujah. चलिए कहें hallelujah. We need the man of God. We need the pastor. We have to learn from each other. But you see, what happens is today the congregation. जी हाँ, हम पासवान जी से, परमेश्वर के जन से हम सीख सकते हैं एक दूसरे की हमें जरूरत है. लेकिन क्या होता है आज मंडली, the people in your house, आपके घर में के लोग, mother was a woman of prayer, father was a man of prayer, और माँ जो है वो प्रार्थना करने वाली महिला है, पिताजी जो है वो प्रार्थना करने वाले व्यक्ति हैं, fasting, praying, उपवास, प्रार्थना, mother goes, माँ चली जाती है, गया सब लोग. I've seen this happen. इन चीजों को होते हुए I want to tell all the mothers, I want to tell all the fathers, और सभी जो माएं हैं उनसे कहना चाहते हैं, सभी जो पिता बैठे हैं, pray for the salvation of your family. आपके परिवार के उद्धार के लिए प्रार्थना करिए. Insist on the faith of your family. आपके परिवार के विश्वास के लिए दबाव डालिए. नौकरी आएगी, छोकरी आएगी, टोकरी आएगी, सब आएगा. टोकरी मतलब घर के, सब आएगा. But insist on the faith of your family. आपके परिवार के विश्वास के लिए जोर दीजिए. Otherwise, नहीं तो, you move out of the scene. आप उस चित्र से हट जाएंगे. Everything will go. अब इस सब कुछ यूं ही चला जाएगा. Today I warn you. आज आपको चेतावनी देते हैं. This happens because the faith is shallow. आप देखते हैं क्योंकि ये विश्वास जो है उनका ढीला ढाला होता है. Not everybody who shouts and screams is strong in the faith. No. जरूरी नहीं कि हर कोई जो चीखता है, चिल्लाता है, वो विश्वास पे मजबूत है. नहीं. Just because you're scanning at the team and just doing volunteering doesn't mean your faith is strong. You need to be strong in the faith. और क्योंकि आप टीम में स्कैनिंग कर रहे हैं या फिर आप वॉलंटियरिंग का काम कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप विश्वास पे मजबूत है. नहीं, आपको विश्वास मजबूत होना पड़ेगा. Having a personal encounter with God, a personal experience with God, that is important. परमेश्वर के साथ व्यक्तिगत मुठभेड़ करना, परमेश्वर का व्यक्तिगत अनुभव पाना बहुत महत्वपूर्ण है. I want to ask you. आज आपसे पूछना चाहते हैं. Did you have a personal experience with God? क्या आपके पास परमेश्वर के साथ कोई व्यक्तिगत अनुभव है? Do you read the word for yourself? क्या आप अपने खुद के लिए वचन पढ़ते हैं? No, don't answer me. Answer yourself. जवाब हमें मत दीजिए, अपने आप से पूछिए. Do you have a time where you say, God, I'm not praying because I need a job. I'm not praying because I need a visa. I'm praying and worshiping you because you are God. क्या आप परमेश्वर से कहते हैं कि परमेश्वर मेरे पास समय है, लेकिन मैं प्रार्थना इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मुझे नौकरी चाहिए या वीजा चाहिए, लेकिन मैं इसलिए प्रार्थना कर रहा हूं क्योंकि तू मेरा परमेश्वर है. Prayer for job. नौकरी के लिए प्रार्थना. शका बा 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 बा. No. नहीं. God bless the press. परमेश्वर प्रार्थना को आशीष दे. Do you have a relationship with the living Christ? क्या आपका जीवित मसीह के साथ कोई संबंध है? I want to talk to you. आपसे पूछना चाहेंगे. Otherwise, नहीं तो, I want to warn you. I don't want your blood on my hands. No, sir. आपको चेतावनी देते हैं और आपका खून अपने हाथों में नहीं चाहते. I believe in miracles. आशीर्वादों में पूरा यकीन मानते हो. I believe in everything, the gifts, whatever the word of God. हर एक चीज जो परमेश्वर का वचन कहता है, सभी वरदानों में भी विश्वास करते हैं. When was the last time you had an encounter, had an experience where you said, "Yes, I felt the spirit of God coming"? Congratulations, you're the man. Your roots are going deep. Your roots are hunting for the water. पिछली बार कब आपने परमेश्वर के साथ मुठभेड़ को पाया था, अनुभव को पाया था? अगर ऐसा हुआ है तो आप विश्वास वाले व्यक्ति हैं और आपकी जड़ जो है गहराई तक, पानी की सतह तक जा रही है. How do you know your roots are shallow? Can I tell you? कैसे आप जान सकते हैं कि आपकी जड़ जो है एकदम ढीली ढाली है? मैं बताता हूं. I will tell you. बता. And if you have ears to hear what the Spirit says, और अगर आपके पास सुनने के कान हो तो सुन ले जो आत्मा कहता है. Then today you will change from today. तो आज से आप बदलने लग जाएंगे. Ephesians 4 and verse 14. I'm reading from the Living Bible. और देखिए इफिसी की पत्री चौथा अध्याय. Every Bible is living, but this is a little more living, you know. ये Living Bible में से Pastor Chris said that, you know. I like the man of God. Then we will no longer be like children. Lift your hands. Say, I'm not a child. तब हम बच्चों की तरह नहीं रहेंगे. Forever changing our minds about what we believe.
हम जो विश्वास करते हैं उसके बारे में हमेशा के लिए अपना विचार बदलते हैं We don't change our minds about what we believe because someone has told us something different or has cleverly lied to us and made the lie sound like the truth. हम जो विश्वास करते हैं उसके बारे में हमेशा के लिए अपना विचार बदलते हैं क्योंकि किसी ने हमें कुछ अलग बताया है या बड़ी चतुराई से हमसे झूठ बोला है और झूठ को सच की तरह बना दिया है क्या बात है You see? आप देखते हैं People fall away. लोग पीछे हट जाते हैं. How do I know that you are shallow? How do I know? कैसे जान सकते हैं विश्वास में आप ऐसे एकदम कमजोर हैं? Come on. I was a teacher. पासमा जी एक टीचर थे. I used to teach maths and computer science. और कंप्यूटर साइंस और गणित सिखाया करते थे. When you come to my class. तो आप देखते हैं जब आप इनकी कक्षा में आते. You don't come without your maths book. आप अपनी मैथ्स की पुस्तक लिए बिना नहीं आते. Because if you come without your maths book. क्योंकि अगर आप बिना अपनी उस पुस्तक के आए. You go to the principal's office. आपको प्रिंसिपल के ऑफिस में पहुंचे बट हाउ इज इट देन लेकिन कैसे ही है दैट पीपल कम टू चर्च संभव है कि लोग कलीसिया में आते हैं विदाउट दैट वन बुक व्हिच गॉड सेड टू ब्रिंग बिना उस पुस्तक के जो कि परमेश्वर कहता है कि लेकर आना नाउ गॉड इज सो मर्सीफुल लेकिन परमेश्वर इतना दयालु है दैट टुडे वी डोंट हैव टू कैरी लादीज यू नो कि आज हमें वो लादी को लेकर चलना नहीं जरूरत नहीं बोले क्या लाया बोले बाइबल लाया पूरा क्या लेकर आया बाइबल लाया इसमें परमेश्वर ने लादी पे दिया सब आज हम लादी नहीं लेके आते मोबाइल में बाइबल है फिर भी नहीं लाते हैं I know you're shallow. I know. और पता है? You can shout as much as oh. जितना आप चाहे चिल्ला सकते हैं. मैं डर के भाग जाएगा पीछे, you know? इतना जोर से चिल्ला सकता हूँ. But I know. When I say Ephesians 4, you are like looking at me. Who is this fellow? जब आपसे कहते हैं Ephesians की पत्ती 14 दिया, तो आप ऐसे देख रहे होते हैं ये कौन है? I know. पता है? If you cannot read the Bible in the church, then I know what you're doing at home. अगर आप कली समय अपने बाइबल नहीं पढ़ते तो समझ में आता कि आप घर में क्या करते हैं। If you will listen, your life will change. अगर आप सुनेंगे, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। These words of mine will haunt you. It will come in your ears. बोले बोला था। और इनके कहे हुए ये शब्द, ये वचन, ये बातें जो हैं, आपके कानों में गूंजेगी। हाँ, ये बोला था इन्होंने, बोला था। I'm warning you. I'm a man of God. It will happen. पासवर्ड जी परमेश्वर के जन हैं, आपको चेतावनी देते हैं, ऐसा होगा। सुनिए। You see, that is why you are like children. और आप देखते हैं इसी वजह से आप बच्चे हैं. Your roots are not deep. आपकी जड़ें गहराई में नहीं हैं. How do I know that? कैसे पता हूँ? You change your mind on what you believe. Today you believe something, tomorrow you hear something, you change your mind. चलता जाए. और देखिए आप अपना जो भी विश्वास करते हैं उसी पर आपका मन बदलते रहते हैं, अपने विचार बदलते रहते हैं. आज आप इस बात पे विश्वास कर रहे हैं, विचार मानते हैं और कल ये बदलते रहते हैं आप. In our ministry, हमारी सेवा में, there was a couple. एक जोड़ा था. This fellow at his workplace, somebody shared some literature with him. और उस व्यक्ति के What I'm saying is true. किसी ने आकर कुछ लिटरेचर, कुछ पुस्तकें उनको दे दी हैं. These are not stories, real. ये कोई कहानियाँ नहीं हैं, असलियत में हैं. They should come. वे आते. I told her. I said no. इन्होंने नहीं नहीं नहीं. They shared some literature. और कुछ लिटरेचर, कुछ छोटी जो पुस्तकें होती हैं उनसे बांटे उन्होंने. उन्हें asked them. I asked my pastors, what has happened to that family? उस परिवार का क्या हुआ? They have joined something which Ishmaelite brethren, no? और फिर उन पे जाकर कुछ उसमें जुड़ गए हमारे जो शमाली भाई जो होते हैं उसमें दे स्टॉप अटेंडिंग द सर्विस फिर उन्होंने कलीसिया में हिस्सा लेना बंद कर दिया दे सेड जीसस इज अ प्रॉफेट ओनली वे कहने लगे कि यीशु सिर्फ एक भविष्यवक्ता ही थे सो व्हाट हाउ मेनी अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग समझ रहे हैं You see, many Christians, they are not rooted in sound biblical doctrine. और देखिए बहुत सारे मसीह जो हैं बाइबल पर आधारित सही सिद्धांत और शिक्षण में गहराई तक नहीं है They are easily twisted by fables and stories. और बहुत ही आसानी से कथा कहानियों के जरिए उनको बहकाया जा सकता है. Many Christians. बहुत सारे मसीह. People will visit their house. लोग आएंगे उनके घर में. Those are not Christians. वे मसीह नहीं. They'll come and hello. आकर वे देंगे hello बोल के. Can I come inside? क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? Yeah, come inside. हाँ, come, go right inside actually. और सीधा अंदर ही चले जाना. And then they start talking. See. और फिर उसके बाद वो कुछ बात करने लगते. And suddenly. और अचानक. They join the Jehovah Witness. उसके बाद वो ये जो यहोवा के साक्षी लोगों का जो पंथ है उसमें वो हिस्सा लेते हैं। God is Jehovah, God. Hey, Baba. परमेश्वर यहोवा, हाँ, ठीक है। तू ABCD नहीं जानता है, तू क्या पुस्तक लिख रहा है रे? You see, this is the trouble with Christians. आप देखते हैं यही तो समस्या और दिक्कत है मसीहों के साथ। Just because your name is Michael doesn't make you a Christian man. और बस आपका नाम कोई मसीह नाम है तो इसका मतलब आप मसीह नहीं बन जाते। Your name is Samuel. You're not Prophet Samuel, okay? They don't know anything. वे कुछ भी नहीं जानते। बह जाते हैं। Their roots are shallow. I warn you, touch your neighbor and say, be careful. और उनकी जड़ें जो एकदम कमजोर होती हैं, अपने पड़ोसी को छूकर कहें, सावधान रहना।
You know what I'm talking is the truth. आप जानते हैं जो कहा जा रहा है भी वो सच है. बह जाते हैं, बह जाते हैं. Recently somebody came and told me. और हाल ही में कोई आकर कहने लगा. Pastor, do you know? पासबा जी आपको पता है? I said I'm not God. Tell me. इन्होंने कहा मैं परमेश्वर नहीं हूँ. बताओ. Just as we have Father God, there is Mother God. जैसे हमारे पास पिता परमेश्वर है वैसे ही माँ परमेश्वर भी है. Mother God? बोले बाइबल में तो दिखता नहीं है. बोले पास्टर आप गांव के लड़के ना इसलिए आपको बाइबल में दिखता नहीं. मैं बोले तू क्या रे कहां से आया तू. यू सी दिस फेलो. आप देखिए ये व्यक्ति. मदर गॉड, मदर गॉड. देयर इज मदर ऑफ लॉर्ड जीसस. यस, प्रभु यीशु मसीह की मां है. हां है. बट देयर इज नो मदर गॉड. लेकिन कोई मदर गॉड नहीं है. बिकॉज यू सी द फादर इज अल शदाई. ही इज गॉड मैन एवरीथिंग. क्योंकि आप देखते हैं इटर्नली सेल्फ सफिशिएंट सेल्फ एग्जिस्टिंग. बट Because your faith is shallow. आपका विश्वास जो कमजोर है. You don't know. आप नहीं जानते. Everything is okay. कुछ भी ठीक है. चलो चलो चला जतरे ले जाओ यार. चलो मेले को जाते हैं. No, really, I'm telling you. नहीं नहीं सचमुच बता रहे हैं. It's the Christians. ये मसीह लोग. It's the so-called believers. ये कहलाते हैं विश्वासी. That's why the church is fragmented. और इस तरह से कलीसिया देखिए ऐसे सर में आ गई है. My mother, those days they would not put the girls to school, so when she would pray, you know, she only knew A, B, C, D. So I used to make fun of her. But I told her, as I grew in the word, I told her, you know, I came to the Lord. I said, Mama, if God can heal cancer, He can teach you to read the Bible. और पासवान जी पहले उनका मजाक उड़ाकर फिर बाद में कहा कि अगर परमेश्वर कैंसर को चंगा कर सकता है तो परमेश्वर तुम्हें वचन बाइबल पढ़ना भी सिखा सकता है. And my poor mother, listen to me. She, bless, और माँ देखिए. Bless her soul, she's with the Lord. अभी वो प्रभु के पास है. And she popa peepa. No, listen, she used to read like that. इस तरह से वो पढ़ती थी. She used to read like that. इस तरह से वो पढ़ती थी. And in Konkani they had only the New Testament, but she started reading. पढ़ने लगी. She started reading. पढ़ने लगी. And one day a time came, she used to fight with me. Makai preaching thee, give me also to preach. और said, एक दिन ऐसा भी दौर आया जब पापा जी झगड़ने लगे कि मुझे भी प्रचार करने को दो. I said, Mama, no, everybody is not called to preach. इन्होंने कहा कि माँ देखो हर किसी को प्रचार करने के लिए नहीं बुलाया गया. And then she gave me a big dose. Or taught me to read. He will teach me to preach. अगर परमेश्वर ने मुझे लिखने के लिए सिखाया तो प्रचार करने के लिए उसका. You can't argue with your mother. But what I'm trying to say is, एक अनपढ़ पढ़ने की इच्छा रखती थी. हाँ, एक अनपढ़. आप तो पढ़े लिखे हैं ना. हाँ, अगर बैंक में एक जीरो कम डाला तो चलता क्या. अच्छा, और बाइबल नहीं लेके आते हैं. That's why your faith is shallow. इसलिए आपका विश्वास बहुत ही कमजोर है. बोले इंटरेस्ट नहीं दिया. इंटरेस्ट इंटरेस्ट दिखता है ना भाई. Bring the word of God to the church. Look at your neighbor and say, let not your faith be shallow. कलीसिया में आते समय अपना बाइबल जरूर लेकर आए. Otherwise, your faith will be shallow. आपका विश्वास एकदम कमजोर हो जाएगा. Lift your hands and say, Lord, build me up, oh God. चलिए अपने हाथ उठाकर कहें, प्रभु मुझे मजबूत बना. बह जाओगे नहीं तो बह जाओगे. याद रखना मैं क्या कह रहा हूं. जो खड़ा किया था, whatever you erected, will just go, it will go away. जो कुछ भी आपने खड़ा किया था वो यूं ही बह जाएगा. Recently, a man of God fell into sin. हाल ही में परमेश्वर एक जन पाप में गिरे. This happened in some foreign nation. और विदेशी ज़मीन पर कुछ हुआ ये. Some people, I knew them. कुछ लोग जिन्हें पासवान जी जानते. Indians, of course. भारतीय लोग थे. They also left the faith. उन्होंने भी विश्वास छोड़ दिया. I asked them, did you go to church today? और इन्होंने से पूछा, आज आप कलीसिया में गए थे? No, I'm watching Daystar. नहीं, मैं Daystar. The Lord's word is everywhere, no? प्रभु का वचन हर जगह मिलता है ना? I said, you nut, go to church. इन्होंने कहा कलीसिया में जाओ. What's the use, pastor? पासवान जी जाने का क्या फायदा? They are falling. How can we stand in? और वे खुद गिर रहे हैं तो हम कैसे खड़े रह सकते? I said, you don't stand because of the man of God. You stand because of the word of God. आप परमेश्वर के जन के वजह से खड़े रहते हैं. आप खड़े रहते हैं परमेश्वर के वचन के वजह से. If your leader falls, you don't have to fall. You keep on standing. Somebody lift your hand and say, I receive right now. You don't follow man, you follow the Lord. आप इंसान के पीछे नहीं चलते, प्रभु के पीछे चलते हैं. Christians behave this way because their faith is shallow. मसीह लोग इस तरह का बर्ताव करते हैं क्योंकि विश्वास से कमजोर होता है. लीडर ऐसा करता है तो मैं क्या करूं, मैं भी वैसा करूंगा. अगर अगुआ ऐसा करे तो मैं क्या करूं, मैं भी वैसे करूंगा. It's not monkey see, monkey do. It is what the word says I do.
ऐसा नहीं कि बंदर देखता है बंदर वैसा ही करता है, नहीं नहीं, नहीं जो वचन कहता है वही मैं करूंगा. लीडर्स हैव टू गिव एन एग्जांपल, लीडर्स हैव टू सेट अप द बार, लीडर्स हैव टू स्टेप अप. बट लिसन टू मी, वी लर्न द गुड थिंग्स फ्रॉम द लीडर्स. जो अगवे होते हैं उनको एक आदर्श एक मिसाल कायम करनी होती है, लेकिन ये बात भी सुनिए, जो अगवे होते हैं उनको देखकर हम सीखते हैं अच्छी चीजें. What Apostle Paul said. पौलुस ने क्या कहा? Don't be shallow, church. Please listen to me. कलीसिया ध्यान से सुनिए, विश्वास में एकदम ढीले मत बने. Go with me to 1 Corinthians 11 verse 1. पहला कुरिन्थियों 11 अध्याय पहला वचन. Paul said. पौलुस कहते हैं. Follow my example. मेरे विश्वास का, मेरे मिसाल का पालन करो. What example? He says, just as I follow the example of Christ. So in other words, follow me only if I'm following Christ. दूसरे शब्दों में वो ऐसा कह रहा है कि अगर मैं मसीह के पीछे चलता हूं तो मेरे पीछे चलो. When you see somebody moving in the gifts, you see moving in the Spirit of God, moving in the Word of God, then you should say, yes, I need to follow this man. I need to do what he's doing. और जब आप किसी को देखते हैं परमेश्वर की आत्मा में चलते हो, परमेश्वर के सामर्थ में चलते हो, तो आपको कहना चाहिए, हाँ, ये व्यक्ति सही चल रहा, मुझे चलना चाहिए. I don't want your blood on my hands. आपका खून अपने हाथों में नहीं चाहता. When I was in some different church, जब पासवान जी कुछ किसी अलग कलीसिया में थे, I went to church. कलीसिया जाते. But we didn't have the Word. नहीं, वचन नहीं होता था. Nothing. कुछ भी नहीं था. I gave my life over there. अपनी जिंदगी वहां पे दे दी है. You don't know. I still love them. अभी भी उनसे प्रेम करते हैं. No word. लेकिन कोई वचन नहीं. If I had to learn to the word, I had to go to some other place. अगर मुझे वचन सीखना है तो कुछ अलग जगह पे जाना पड़ता था. Nobody told me you have to read the Bible. और किसी ने ऐसा नहीं कहा था तुम्हें बाइबल पढ़ने की जरूरत. One day somebody told me, open to Acts. और किसी ने ऐसा कहा प्रेरितों के कामों की पुस्तक को खोलो. I didn't know where was Acts. और इन्हें पता ही नहीं था प्रेरितों के कामों की पुस्तक कहाँ है. I went to the index. और अनुकरण मणिका में सीधे गए. Then I came to know Acts is after John. फिर उसके बाद इनको पता चला कि प्रेरितों के कामों की पुस्तक जो है ये यूहन्ना रचित सुसमाचार के बाद में है. हेलो हेलो. I felt ashamed. और एकदम शर्मिंदगी महसूस करने लगा. Because that man was not even from the faith. क्योंकि वो व्यक्ति तो विश्वास में भी नहीं था. I said, मुझे क्षमा करो. From that day, I got into the word. उस दिन से वचन पढ़ना शुरू कर दिया इन्होंने. Today I want to tell you. आज आपसे कहना चाहेंगे. I can lay hands on you. आप पर हाथ रख सकते हैं. And God will touch your life, change your life, heal you. परमेश्वर आपकी जिंदगी छूकर, परमेश्वर आपकी जिंदगी बदलकर आपको चंगा भी कर सकता है. But your roots. लेकिन आपकी जड़ें have to grow. उसे बढ़नी चाहिए. Parents can provide for their children. और जो माता पिता होते हैं बच्चों के लिए चीजों का इंतजाम कर सकते हैं. But the child has to learn to stand on its feet. लेकिन बच्चे को सीखना है अपने पांव पर खड़े रहने को. Paul is saying. पौलुस कह रहे हैं. Follow me. मेरे पीछे चलो. Make me an example as I'm following Christ. As long as I'm following Christ, you follow me. और जब तक मैं मसीह के पीछे चलता, तुम भी मेरे पीछे चलो. Don't be shallow. ऐसे कमजोर मत बने. Otherwise, you'll be blown away. नहीं तो आप उड़ा दिए जाएंगे. Mature people grow in the word. They listen to what is being said. You know, I like one lady. She was a poor lady. She said, Pastor, you gave that word, and I obeyed it. And see today where I am. I said, Lady, thank God that you obeyed. It's not my word. It's the Lord's word you obeyed. एक बहन को जानते हैं पासवान जी. उन्होंने कहा कि पासवान जी आपने ये वचन दिया था, मैंने इसका सीधा पालन किया और देखो आज मैं कहाँ पे पहुँच गई हूँ. तो इन्होंने कहा कि वो मेरा वचन नहीं, वो प्रभु का वचन था. आपने पालन किया. शुक्रिया. The second thing why people are backsliding in their faith is because of lust, right? और दूसरी चीज कि क्यों लोग जो है अपने विश्वास में पीछे हट जाते हैं, वो है वासना या अभिलाषा. तीमुथियुस chapter 4 and verse 10. तीमुथियुस का चौथा अध्याय उसका दसवां वचन. For Demas has forsaken me. He loved this present world. और वचन में ऐसा लिखा है कि देमास ने मुझे छोड़ दिया क्योंकि उस वर्तमान संसार को पसंद करता है. Demas loved the world. और देमास ने दुनिया को पसंद किया. And he left an anointed man of God like Apostle Paul. और हम देखते हैं प्रेरित पौलुस के जैसे का अभिषेकित व्यक्ति को उसने छोड़ दिया. Today if you are sitting over here, we would say, I would never leave Apostle Paul. Imagine Apostle Paul as your pastor. और जरा कल्पना करें कि प्रेरित पौलुस जो है वह खुद आपके पासवान हो. Are you listening? आप सुन रहे? The man who saw third heaven, the mysteries of heaven. और वह व्यक्ति जिसने तीसरे स्वर्ग को और स्वर्ग के सभी रहस्यों को देखा था. Sometimes I ask the Lord very, very strange questions sometimes. कभी-कभी प्रभु से एकदम अजीब सा सवाल पूछते हैं. Are there shops in heaven, Lord? क्या स्वर्ग? See, you're laughing. दुकानें भी हैं प्रभु? You're laughing. Is it only your worshiping, Lord? What is there in heaven? How it is, Lord? And सिर्फ आराधना करना है वहाँ पर, लेकिन प्रभु कैसा है स्वर्ग वहाँ? Companies in heaven? Is there manufacturing in heaven? Now you in your religious all? No. Do you know? आप अपने धार्मिक मन से कहेंगे नहीं, लेकिन क्या आप? No, I think so. Who cares what you think? किसे प्रभु? Did the Lord show you? जब तक प्रभु आपको दिखाई नहीं. You know there was a man of God. देखिए परमेश्वर के जन थे. Whom God showed a warehouse. जहाँ जिनको परमेश्वर ने स्वर्ग का जो भंडार गृह दिखाया. God showed him a warehouse. परमेश्वर को भंडार गृह दिखाया. Where there were body parts. जहाँ पे शरीर के अंग रखे जाते हैं.
There were ears, there were legs, there were thighs, there were hearts, and somebody would pray and that thing would disappear. And it would come to his people. Can you understand that? There are mysteries. And Paul was a man like that. He knew things. Just imagine sitting next to Paul. And say, Paul, how does an angel look like? There's so many things Paul would have told, and Demas forsook such a man because he loved the world. लेकिन हम देखते हैं दिमास ने इस प्रकार के व्यक्ति को छोड़ दिया क्योंकि संसार को उसने पसंद किया. Go with me to 1 John 2 verse 15 to 17. निकाले पहला यूहन्ना उसका दूसरा अध्याय 15 से 17 वचन में. He says, "Do not love the world." वहाँ पे वचन में ऐसा लिखा है संसार से प्रेम न करो. Or the things in the world. और न संसार में की वस्तुओं से. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. अगर कोई संसार से प्रेम रखता है तो उसमें पिता का प्रेम नहीं है. It's not only about sex or lust or adultery or all these things. No. It's not only that. Sometimes our mind is only on money. और सिर्फ देखिए वासना या अभिलाषा या व्यभिचार यही नहीं. देखिए कभी कभी हमारा दिमाग हमारा मन जो पैसा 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 पे लगा रहता है. बोले ये प्रॉपर्टी उठा अभी इसको इसको तो ये करेगा. ऑलवेज योर माइंड इज ऑन दैट. हमेशा आपका मन उसी पे लगा रहता है. एंड ऑफ कोर्स सम पीपल इट्स ऑलवेज देयर माइंड इज ऑन लस्ट ऑन इमोरालिटी. दैट्स व्हाई द लव ऑफ द फादर इज नॉट इन हिम. और इसलिए आगे बच्चे में लिखा है उसमें पिता का प्रेम नहीं है. You can be in church, you can dance, you can shout. आप कलीसिया में हो सकते हैं, नाच सकते हैं, चिल्ला सकते हैं, हालेलुया. The love of the Father is not in them. लेकिन पिता का प्रेम उनमें नहीं है. Because now the love of the world has crept inside. क्योंकि अब संसार का प्रेम जो है अंदर आके उनको जकड़ लिया है. Verse 16. Now see the description. Oh, for all that is in the world, what? The lust of the flesh. Everyone say lust of the flesh. अब देखिए किस तरह से उसका सारांश बताया क्योंकि जो कुछ संसार में अर्थात क्या शरीर की अभिलाषा. बोले दारू मांगता है भाई. आज संडे है. मीटिंग में गए तो क्या हुआ? मांगता है. दारू को भी ब्लेस करते हैं. शुशु मत बोलो. Hey, you are angels, man, descended from heaven. I know. When you are pastor, everything you come to know, reports. और जब आप पासवान होते हैं तो आपको सब कुछ पता चले लगता है. रिपोर्ट आता है. Pastor. पासवान जी. We just came to the service, pastor. हम बस सभा में आए. Now my husband is with that pastor. She? True. Lust of the flesh. शरीर की अभिलाषा. I love Jesus. मैं यीशु से प्यार करता. But I want my smoke. लेकिन मुझे मेरा वो धूम्रपान करने का वस्तु भी चाहिए. सिगरेट चाहिए मुझे. जर्दा चाहिए. लस्ट ऑफ द फ्लैश. शरीर की अभिलाषा. यू वांट. आप चाहते हैं. लस्ट ऑफ द आईज. आंखों की अभिलाषा. देन द प्राइड ऑफ लाइफ. फिर उसके बाद जीवन का घमंड. प्राइड ऑफ लाइफ. बोले भाई आप कौन है? बहुत कड़क स्त्री मार के आप अभी. इधर बैठो. Pride. Command. Last time मैं इधर बैठा था. बाबा सीट खरीद लिया क्या? People stop attending church because they didn't get their seat. और लोग कलीसिया में हिस्सा लेना बंद कर देते क्योंकि उनको मनपसंद सीट जो they stood in the line for extra 1 minute. और ज़्यादा 1 minute के लिए उनको लाइन में खड़ा रहना पड़ा इसलिए. If the airport fellow CRPF, airport के जो CRPF के जो व्यक्ति कहते हैं सीधे खड़े जाओ लाइन में. Church में दादागिरी. Pride of life. जीवन का घमंड. Is not of the Father, but is of the world. ये पिता की ओर से नहीं, मगर संसार की ओर से है. That's lust, and the world is passing away in the lust of it. But he who does the will of God abides forever. Please listen very, very carefully. संसार उसकी अभिलाषा दोनों मिटते जाते हैं, पर जो परमेश्वर की इच्छा पर चलता है, वो सर्वदा बना रहेगा. ध्यान से सुनिए. As a pastor over 22 years now, listen to me carefully. एक पासवान के रूप में जो 22 सालों से सेवा करते हैं, ध्यान से सुनिए. Seeing girls and boys. देखे उन्होंने लड़के लड़कियों को. Pastor, I love him. पासवान जी मैं उसे प्यार करते हैं. अरे बाबा. He's not even in the Lord. अरे वो तो प्रभु में भी नहीं है. चलेगा. Lord में आएगा. बंदर आएगा. They throw away the principles. वे सिद्धांतों को त्याग देते हैं. What is lust? It's an excessive desire. और ये अभिलाषा ये क्या है? एकदम तीव्र इच्छा करना. One dictionary calls lust as animal desire. एक dictionary में इस तरह से बताया कि जब वैसी जैसे तमन्ना करना. Lust in all forms: financial lust, sexual lust, power lust. Please listen to me. Even power lust can be in the church also. और देखिए कलीसिया में भी इस तरह के भी जो सामर्थ्य की सत्ता की. I want to be seen.
मैं दिखना चाहता हूं. My name should be called out. मेरा नाम पुकारा जाना चाहिए. But a servant doesn't care whether his name is called out or not. लेकिन एक सेवक को इस बात की फिक्र नहीं होती कि उसका नाम पुकारा जाए या नहीं. When my mentors come, when my spiritual fathers were on the stage, I am a servant to the servant. और जब मेरे प्रशिक्षक आते हैं, do you know? I tell you. बताते हैं आपको. Ask my wife. मैंने अनीता से पूछा. We have taken their shoes and polished it. I took a this thing. They had just gone to the washroom. I just washed the washroom. They came. Hey, what are you doing? I said that person to clean that didn't come, so I was washing your bathroom. You are a servant. Remember that. याद रखिएगा कि आप एक सेवक हैं. So what you prophesy? So what? अगर आप भविष्यवाणी करते हो क्या? The lust, you're craving for things. और देखिए आप उस चीज़ की एकदम तीव्रता कर रहे हैं. Today, आज. That's why you backslide. इसलिए आप विश्वास में पीछे हटते हैं. No time for the word. वचन के कोई समय नहीं होता. Many Christians they look at the world becomes their role model. और बहुत सारे मसीह लोग जो दुनिया की ओर देखते हैं और दुनिया जो उनके लिए एक आदर्श मिसाल है. And they feel they are missing something. और उनको महसूस होता है कुछ तो उनको कमी लग रही है. The Israelites they looked at Egypt and said, "Oh, we miss the soup, we miss the leeks, we miss the onions. How sweet it was, na? No, my friend, can I tell you? Please look at me. I've been talking to people in Bollywood. I've been talking to people, actors and actresses, and they say one thing: we look good, we dress good, but inside we are feeling empty. Pastor, can you pray for us? Can you speak a word? I want to tell you, I've spoken to models. I told a sister, you need Jesus. We look at them. हम उनको देखते हैं. And we say, wow. और कहते हैं, अरे बहुत बढ़िया. Oh, look at the Instagram. Ooh. और उनका Instagram पे देखे. Ooh. They're getting all the wolves howling at them. But secretly they are DMing me, direct messaging me, Pastor, can I have 5 minutes with you on the phone? Because I feel like giving up. गुप्त तौर पे वो ऐसा मैसेज भेजते हैं. Really? I thought you were like the top person. अरे मुझे तो लगा था तुम उच्च पद के व्यक्ति हो. They come secretly in my services. They sit and they go. They tell, don't call me in front, Pastor. चुपके से वो सभा में आते हैं और आकर बैठते हैं. सभा में हिस्सा लेके चुपके से चले जाते हैं और कहते हैं हमें आगे मत बुलाइएगा. I'm not lying to you. झूठ नहीं बोल रहे आपसे. और हम लोग क्या सोचते हैं? We are missing something. और हम सोचते हैं कि कुछ तो कमी हमें लग रही है. I said, sister, you were at the party last night, dancing for 8 hours. She says, I wish I was in your service. You know what they said? आप जानते हो क्या कहते हैं? बोलते पास्टर, सुकून मिलता है. आके जिस बैठते कुछ अच्छा लगता है. पता नहीं क्या. They are not Christians. वे मसीह नहीं है. And today the church is lusting, imitating everything what the world is doing. और दुनिया जो अभिलाषा कर रही है, अनुसरण कर रही है, नकल कर रही है, सब कुछ का जो दुनिया कर रही है. I want to tell you today. आज आपसे कहना चाहेंगे. How can we overcome the lust? और पासमा जी कैसे अभिलाषा पर जय पा सकते हैं? How many of you want to know right now? जानना चाहेंगे. Maybe you are being attacked by sexual lust. I know there are struggles. और जानते हैं ऐसे संघर्ष होते हैं. I didn't come here to put you down. आपको नीचे डालने के लिए नहीं आए. There is one thing. एक चीज है. Everyone say the love of the father. सभी लोग कहे पिता का प्रेम. ओ झूठा मुखौटा है ना, निकाल दो आज. Remove that mask. और झूठे मुखौटे को निकाल दो आज. Today remove that mask. आज उस मुखौटे को निकाल दीजिए. Every day. हर दिन. Put a timer for 20 minutes. 20 मिनट का टाइमर लगाइएगा. Not prayer, just worship. प्रार्थना का नहीं, बस आराधना करिएगा. What will happen is? क्या होगा? In worship. आराधना में. This is a very deep secret. और ये बहुत ही गहरे रहस्य हैं. Which I want to teach you. जो आपको सिखाना चाहते हैं. Prayer is good. प्रार्थना करना अच्छा है. But worship. लेकिन आराधना. It will make your heart tune with God's heart. ये आपके दिल को परमेश्वर के दिल से जोड़ देगा. The devil, शैतान, will try to introduce the lust of the eyes for the men. वो जो है आंखों के अभिलाषा का परिचय मर्दों के साथ कराना चाहेगा. But now what happens? लेकिन क्या होता है? When your heart, जब आपका दिल, is tuned with the heart of God, परमेश्वर के दिल से जुड़ा होता है. You will see. आप देखेंगे. But you will not see. लेकिन आप वैसा नहीं देखेंगे. There's something will happen to your eyes. कुछ तो होगा आपकी आंखों में. Something will happen to your spirit. कुछ तो होगा आपके आत्मा के साथ. I'm telling the women also. महिलाओं से भी कहते हैं. This is a secret. ये एक रहस्य है. Of the prophets of God. परमेश्वर के भविष्यवक्ताओं का. The Bible says the love of the Father is not in them. और देखिए बाइबल ऐसा कहते हैं पिता का प्रेम उनमें नहीं है. This is a secret. I want you to get this. ये एक रहस्य. चाहते हैं कि आप इसे समझ लीजिए. There are beautiful people out there. और देखिए बाहर ऐसे खूबसूरत लोग मिलेंगे. The world tempts us with things. चीजों से एकदम परीक्षा में डालते. कोई कोई लोग पहाड़ पे भागते. बोले पहाड़ से नीचे उतरे तो पहाड़ पे जाने पे सक्सेस नहीं है. बोले लोगों के साथ रहकर.
यू नो कमल की प्रशंसा क्यों की जाती है पता है? क्योंकि कीचड़ में फूलता है। क्या बात है, कमल पहाड़ पर नहीं रहता है, वो कीचड़ में रहके फूलता है। I want to tell you, church, this is a, even your 50, 40, these things will come against you. देखिए, चाहे आपकी उम्र 40, 50 साल की क्यों ना हो, ये चीज़ आपके खिलाफ में आएंगी। Oh, he did not take my name. Oh, उन्होंने मेरा नाम नहीं लिया। मेरा नाम नहीं लिया उन्होंने। भाई साहब, आप कौन? Your eyes will go here and there. आपकी आंखें यहाँ वहाँ जाएंगी। And you're praying in shang, shaka, ba, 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 You have to get into the realm of worship. Listen to me. A great prophet of God told me this. And this is the key. If you listen to this, you will have victory in 1 week. Come on. Come on. Somebody needs to shout, this is your deliverance. Hallelujah. The love of the Father will come. The love of the Father will replace the love of the world. Oh. You will not backslide. How many understanding right now? समझ रहे See, I'm not talking about prayer. देखिए प्रार्थना के बारे में नहीं कह रहे। प्रभु, प्रभु, मेरे कुत्ते को टच कर, मेरे बिल्ली को टच कर, मुझे नहीं भूलना प्रभु। अरे बाबा, तू ATM मशीन है, विड्रॉ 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 करते रहता है। टच माई जॉब लॉर्ड। प्रभु, मेरी नौकरी छू ले। ये ले, टच माई, जाने दे। कितना टच टच, बट द मोमेंट, देखिए जिस पर You take your family and worship. Now something happens in your family. Hey! This is where people don't do it. यही बात आप देखिए लोग करते नहीं हैं। I'm not talking about praying in tongues. Praying in tongues afterwards. अन्य भाषा प्रार्थना करने के बारे में नहीं कह रहे। अन्य भाषा प्रार्थना करने बाद में। Intercession afterwards. प्रार्थना भी करना ये भी बात नहीं। First. पहले. सब कुछ भूल जा। Just worship. Lift your hands. बस आराधना करें, अपने हाथ उठाएं. Many people don't know to worship. बहुत सारे लोग नहीं चाहते आराधना करें. The moment you get into worship, जिस पल आप आराधना के सत्र में आते हैं, Oh man, y'all the love of the Father, पिता का प्रेम, will come into you. आपके अंदर आ जाएगा. Then nobody has to tell you. फिर आपको किसी कोई आपको आके बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी. Whiskey छोड़. Whiskey छोड़ो. उसको छोड़. उसको छोड़ो. बोले अभी मन नहीं लगता है. क्योंकि अभी तेरा सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग बदली हुआ है। I want to teach you something practical. आप व्यवहारिक बातें सिखाना चाह रहे हैं। Today you will go out with victory in your hands. आज आप बाहर जाएंगे अपने हाथ में विजय लेके। And listen to me. और सुनिए हमारी। Once you get into that worship. और जब आप एक बार आराधना के सत्र में आते हैं। Next day, the courier man will come. Ting tong, sir, here is your visa. Here is your passport. Here is your this. It will happen. Now listen to me. अब सुनिए। If you don't do this. अगर आप ये नहीं करते। You will go to your visa. You will get your passport. You will go to America. और किधर है भाई? चुनाबटी नहीं। आपको वीजा मिलेगा, पासपोर्ट, सब कुछ मिलेगा। आप जाएंगे, लड़की मिलेगा, लड़का मिलेगा, डूड मिलेगा, डूडी मिलेगी, यू नो व्हाटएवर। डूड, आई एम ऑल जस्ट वेटिंग फॉर माय डूड ब्रदर माइकल, यू नो। या यू विल गो टू योर डूड एंड यू विल स्टिल बी स्वेप्ट अवे। डूड, आई एम वेटिंग फॉर माय 3 BHK, BHK, यू विल बी स्वेप्ट अवे। But if you worship the Lord, लेकिन अगर आप प्रभु की आराधना करेंगे, your be dude and your whatever, you know, gal and babe and all that stuff will all stand. The third one, why people backslide? 3 things. First thing is shallowness. Everyone says shallowness. पहला जो होता है वो ढीला डाला, कमजोर. What is answer? Get into the word. उसका उत्तर क्या है? वचन में जाएं. When you come to church, जब कलीसिया में आते, bring the word. Bible लाएं. Read the word. Bible पढ़िए. Meditate on the word. वचन पे मन करना है. Second thing, दूसरी चीज, lust. Different forms of lust. अलग प्रकार के अभिलाष. Lust of the eyes. Lust of the flesh. Pride. Lust for power. घमंड. सामत पाना, अधिकार पाने का. How do you overcome that? कैसे आप उस पर जय पाते? Simple. आसान है. Worship. आराधना. And the third one. और आखिरी है. Busyness. व्यस्त होना. This is a trouble for the 21st century church. Busyness. 21वीं सदी के लिए बहुत दिक्कत है. Even leaders. व्यस्त हो जाना है. पासबान अगुओं के लिए भी. Everyone who's listening to me, even businessmen. जो व्यवसायिक लोग हैं, यू बिकम बिजी, आप व्यस्त हो जाते हैं। गो टू एफिशियंस 5, चलिए निकाल एफिशियंस की पत्री 5वां अध्याय। सी दैट यू वॉक सर्कमस्पेक्टली, सी दैट यू वॉक वाइजली, नॉट एज फूल्स बट एज वाइज। लिफ्ट योर हैंड्स एंड से आई एम वाइज। इसे ध्यान से देखो, कैसी चाल चलते हो। बेवकूफों के समान नहीं, पर बुद्धिमानों के समान चलो। कैसे बुद्धिमान दिखाई देते हैं? रिडीमिंग द टाइम। एवरीवन से रिडीमिंग द टाइम। So who's the wise man? The man, the woman who understands time. Everyone say, touch your neighbor and say, please use your time wisely. अपने बड़ों से को छूकर कहें, अपने समय का बुद्धिमानी से इस्तेमाल करो।
even the presidents and the beloved prime ministers, they have the same time as you are having. They also have 24 hours. Even you have 24 hours. हमारे राष्ट्रपति हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के पास भी उतना ही समय होता है जितना हमारे पास होता है 24 घंटे हमारे पास 24 घंटे उनके पास. How you use your time? Like, कैसे आप अपना समय इस्तेमाल करते हैं? Makes you a fool or makes you wise? यही आपको या तो बेवकूफ या बुद्धिमान बनाता है. So you see, the Bible says redeeming the time. Why? Because the days are evil. क्योंकि दिन बुरे हैं. So the days are evil. Then what should I do? How should I get the victory? तो अगर दिन बुरे हैं तो मुझे क्या करना चाहिए? क्या करके मैं विजय को पा सकता हूँ? See how you are using your time. देखो कि कैसे आप अपना समय इस्तेमाल कर रहे हैं. Many people they come to say कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, Pastor. Hey, check how you use your time. बहुत सारे लोग आकर कहते हैं पास मुझे कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा. चेक करो, जांचो आपका समय कैसे आप इस्तेमाल कर रहे हैं. यू गेट अ व्हाट्सएप मैसेज, आपको व्हाट्सएप के संदेश आते हैं. हर एक फॉरवर्ड खोलता है तो टाइम कैसा रहेगा भाई? You open every message. Look at एक संदेश जो आते हैं आपको खोलते रहते हैं. Look at that cute baby, look at the duck, look at the cat. How you left time? Then you watch one Korean drama. फिर एक कोरियन ड्रामा देखते हैं. Let me see what happens in afterwards. चलो देखते हैं इसके बाद क्या होगा. Come on now. Listen to me, church. Redeeming the time. समय को छुड़ाओ. Come on, help me now. चलिए मदद करें. Your focus has shifted from relationship. Many times, बहुत बार. When we start with God, we have time for God. देखिए हम शुरू करते हैं परमेश्वर के साथ, तब परमेश्वर के लिए हमारे पास समय होता है. Now, लेकिन अब we are busy managing the church. We don't have time now. हम कलीसिया को संभालने में इतने व्यस्त हो जाते हैं कि अब हमारे पास समय नहीं रह जाता. We become more performance oriented than love oriented and relationship oriented. प्रेम और संबंध पर आधारित होने के बजाय हम देखिए अपने कार्यों में ही ज्यादा आधारित हो जाते. It's like the wife who cooks good food for the husband, gives him chai, biscuit, curry and all that stuff, you know, but never sits with the husband, never just shows intimacy with the husband. How many of you understand what I'm और saying? और एक ऐसी पत्नी के बारे में बता सकते हैं जो अच्छा खाना पकाती है, चाय, सब कुछ कड़ी भी अच्छा बनाकर अपने पति के सामने पेश करती है, लेकिन पति के साथ कभी बैठती नहीं है. And then she says, फिर उसके बाद वो कहती है, I do so much for you. मैं तुम्हारे इतना सब कुछ करती हूँ. Come on, tell me what does a man want? और बताइए कि वो मर्द क्या चाहता है? खाना चाहता है या अपनी पत्नी को चाहता है? पत्नी को चाहता है, क्योंकि खाना कोई दूसरा भी बना सकता है, लेकिन पत्नी पत्नी होती है. I do so much for you, really. मैं तुम्हारे लिए इतना सब कुछ करती हूँ, सचमुच. I cook for you, I wash your clothes, I you know. मैं खाना पकाती हूँ, तुम्हारे लिए कपड़े धोती हूँ. I sweep the floor and this and that. ये सब वो सब करती रहती हूँ. Still you're not happy. फिर भी तुम खुश नहीं हो. Because that thing that lady can do. क्योंकि वो चीज़ कोई औरत कर सकती है. You're my wife. I'm a God fearing husband. I want you. लेकिन तुम मेरी पत्नी हो, मैं परमेश्वर का भय मानने वाला पति हूं, मैं चाहता तुम मेरे साथ हो. In the same way, उसी तरीके से, लॉर्ड मैंने एनवेलप बांटा, स्कैनिंग किया, वॉलंटियर में गाया, ये किया. गॉड सेज वो कोई भी कर सकता है, पहला मैं तुझे चाहता हूँ. ओ बॉलीवुड का कोई भी आके तुमको भिछाड़ सकता है. बट यू सी, लेकिन what does God want from us? परमेश्वर से क्या चाहता है? God wants you. परमेश्वर आपको चाहता है. He said service later. वो कहता है सेवा करना बाद में. He says I want you. मैं तुम्हें चाहता हूँ. So get in the secret place. तो आप उस गुप्त स्थान में आएं. So when you don't do that. तो जब आप ये नहीं करते. You burn out. तो आप एकदम हताश हो जाते. You burn out. आप एकदम हताश हो जाते. You backslide. आप पीछे हट जाते. Now you are in an empty tank. और देखिए अब आप खाली टैंक से भरे. Jesus said to the disciples. यीशु ने चेलों से कहा. They came to Jesus and said, Jesus, we cast out demons, we did this, we did that. और वे यीशु के पास आकर कहने लगे, यीशु हमने दुष्ट आत्मा को निकाला, हमने ये किया, वो किया. You know what Jesus said? अब जाते यीशु ने कहा. He said, come aside. यीशु ने कहा, आगे इधर आओ. Rest for a while. कुछ समय के लिए आराम करो. Rest in my presence. मेरी उपस्थिति में आराम. When you do that, जब तुम ये करो, your business will take off. तुम्हारा व्यवसाय उड़ान भरेगा. Your marriage will take off. तुम्हारी शादी उड़ान भरेगी. Everything will take off. सब कुछ उड़ान भरेगा. You are on an empty tank. आप एक खाली टैंक में. बोले बिजी हूँ, फर्स्ट शिफ्ट में हूँ, भाग रहा हूँ, जबान बाहर निकले, जाने दो अभी. एक दिन घोड़ा मर जाता है. Don't run so much that you don't have time for the one who gave you the strength to run. इतना मत दौड़ो कि आपके पास उसके लिए समय न हो जिसने आपको दौड़ने की ताकत दी है. Many Christians from outside they show a facade. Hallelujah, brother. Shaka baba baba baba. और बहुत सारे मसीह जो बाहर से तो बड़ा अच्छा एक दिखावा करते हैं. Don't do that. ऐसा मत करिएगा. Today, आज, how many of you? आप ऐसे कितने लोग? You are dry on the inside. अंदर से आप एकदम खाली. You have not prayed for days. कई दिनों से आपने प्रार्थना नहीं की है. Today, आज, open your heart. अब दिल को खोलिएगा. You are so busy that you don't have time for the word, don't have time for God. आप इतने व्यस्त रहने लग गए हैं कि आपके पास वचन के लिए, परमेश्वर के लिए समय नहीं रहा. Today, God will put the love for the word.